and welcome to another episode of Ankari. As we continue working on the L13 Alto project, all the episodes before this have been building up to this very episode. You guessed it right, we are getting the engine. Well, we had the engine, it was a dummy one. We are getting the actual engine now. Engine ko hum log install kar rahe honge engine bay ke andar. Kuch painted parts aa rahe honge. Aur iske alawa wiring. Well, I think I should let you watch. So I've taken the dummy engine out. I'll start by cleaning the engine bay thoroughly. While the engine is out, क्योंकि अभी engine बाहर है तो there is plenty of accessibility, हर चीज़ जो corners है उनको साफ कर सकता हूँ. Once the engine is in, I won't have that, so I'll start by doing that. I've taken everything apart. These are some of the major components that I have built that are going to make the swap possible. इसको मैं prep करूँगा paint के लिए इन सारे parts को, and then I'll send them out for paint. Once they're back, I'm going to assemble the car back together. In order to get rid of all the dirt in the engine bay and to make it look new, I'm using Glazurit cutting compound. I'll cover the whole area with the cutting compound. Here's a before and after shot, right being after or left before tha. Ye jo hard to reach areas hain, inko I'll clean them with a brush with cutting compound. Baki jo area, it's easier to do by hand, so I'll do it by hand. And hope to make the engine bay look good as new. I've spent the whole day, and this is how it has come out. Pretty satisfied with what it looks like, looks very clean. After all, what good is a dirty engine bay with new parts in it? Finally, the new engine. Engine maine finalize kar liya, kafi low mileage engine hai by the looks of it. We L13A with a CVT transmission. These are some of the signs that show that the engine is a low mileage one. In parts ne apna color retain kiya hua, which shows that they haven't seen a lot of mileage. उसके अलावा लेट्स टेक अ लुक इनसाइड द ऑयल कैप. दिस विल बी चेंज्ड ऑफ कोर्स. दिस इज व्हाट इट लुक्स लाइक फ्रॉम द इनसाइड. लुक्स वेरी क्लीन, व्हिच आल्सो पॉइंट्स टुवर्ड्स अ लो माइलेज इंजन. सो आई एम होपफुल दैट इट्स गोइंग टू बी अ गुड बाय. सो द इंजन इज हियर. इसको भी मैंने हॉइस्ट पे हैंग किया हुआ. आई एम गोइंग टू स्टार्ट बाय टेकिंग द इंटेक मैनिफोल्ड ऑफ, क्योंकि इस इंटेक मैनिफोल्ड के साथ जो है ये इंजन इंजन बे के अंदर नहीं जा सकेगा. So I need to take it off, और जब मैं engine bay के अंदर जा चुका हूँ, then I'll install it back on. The intake manifold is off. इस वक्त जो है, since I have the accessibility to take out the plugs, it would be a good idea to do so. Plugs को खोल के engine health जो है वो थोड़ा उसका बेहतर idea हो जाएगा. I'll take off all of the 8 plugs to check. I've taken the coils and the plugs out. The coils look like they're in great shape. इनके रबर इंसुलेटर्स हैं, बहुत साफ सुथरी हालत में, विच पॉइंट्स टूवर्ड्स द फैक्ट दैट दे हैवंट सीन लॉट ऑफ हीट, जिसका मतलब है कि इंजन काफ़ी लो माइलेज ही है इन फैक्ट. नाउ लेट्स टेक अ लुक एट द प्लग्स. अगेन दे आर वेरी क्लीन, काफ़ी नए प्लग्स लगे हैं. दे डोंट हैव एनी काइंड ऑफ ऑड रेजिड्यू, जिसकी वजह से पता चल रहा है कि देर इज़ नो लीकेज ऑन एनीथिंग. वी कैन नॉट बी श्योर कि प्लग्स कब चेंज हुए थे, लेकिन क्योंकि इंजन में चल रहे थे लास्ट इंजन ऑफ होने से पहले, तो इनकी हालत ठीक लग रही है. विच पॉइंट्स टूवर्ड्स अ हेल्दी इंजन एज वेल. इफ यू लुक एट द प्लग वेल्स एज वेल, दे टेल द सेम स्टोरी. काफ़ी शाइनी हैं, बिल्कुल साफ सुथरे हैं. कोई मतलब इसमें लग रहा है कि हीट साइकिल ज़्यादा नहीं हुआ हुआ ये. सो आई थिंक वी हैव बॉट द राइट इंजन. And the painted goodies are here. इनके लिए जो कलर मैंने चूज़ किया है, it was metallic blue. They have turned out really well. I'm really happy with the way they have turned out. काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आ रहे हैं. Really like the color and the shine. The paint seems durable. Let's put the parts back on the car. The new engine is in, hopefully for the final time. Painted parts jo hain wo sare install ho gaye and they look really good. Side mounts, dono side ke jo mounts hain wo install ho gaye. Bottom cross member aur stabilizer bar bhi install ho gaye. Next step would be to install the axles aur jo baki suspension ke parts reh gaye hain wo.
I put the plastic cover on. I'm not entirely sure if it's going to clear the hood or not. लेकिन देखने में बहुत अच्छा लग रहा है. I'll know for sure once I put the hood on. This here is the shifter cable, जो कि अंदर गियर शिफ्टर से आ रही है बाहर ट्रांसमिशन को कनेक्ट करने के लिए. इसका जो ब्रैकेट है वो थोड़ा सा जो है मॉडिफाई करना पड़ेगा, क्योंकि पोजीशन थोड़ी सी कुछ मिलीमीटर आगे पीछे आ रही है. जो PRNDSL जो पोजीशन है वो थोड़ी सी ऑफ है, उनको आई विल करेक्ट देम फर्स्ट. वंस दैट इज़ डन आई कैन पुट द वायरिंग इन, और बाकी जितने पूरा जो इंजन बे की वायरिंग है वो सारी पूरा लूम इसमें डाला जा सकता है. Time to tackle one of the most important aspects of this engine swap, which is the wiring of the engine. ECU और जो इसकी वायरिंग है मैं इसको अंदर ले आया हूँ. I've taken it off of the car और इस टेबल टॉप के ऊपर ले आया हूँ, बिकॉज इट्स अ लॉट ईजियर टू वर्क हेयर देन ऑन द इंजन इटसेल्फ. आई विल बी लेबलिंग द वायर्स और यहाँ से प्रेप करके वायरिंग, फिर आई टेक इट टू द इंजन और मज़ीद वायरिंग जो है वहाँ पर होगी. दिस एयर इज़ द ग्रिप दैट गोज़ टू द बॉडी वायरिंग. इसमें बॉडी वायरिंग से रिलेटेड जितनी वायर्स हैं, पावर हो गया, ग्राउंड हो गया, मुख्तलिफ मज़ीद फ्यूल पम्प कंट्रोल, इन चीज़ों की जो वायरिंग है वो इस ग्रिप के अंदर ECU की मिलती है. जो इसके पिन आउट्स हैं, जो वायरिंग डायग्राम है इंजन की, आई मेड लेबल्स. इन लेबल्स को जो है मैं आई हैव कट देम और इन लेबल्स को मैं लगा दूंगा इन सारी वायर्स के ऊपर, सो दैट आई नो व्हाट वायर गोज़ वेयर व्हेन आई स्टार्ट कनेक्टिंग देम टू द कार. ये वायरिंग डायग्राम्स हैं जो कि मैंने इंटरनेट से डाउनलोड करके काफ़ी ढूंढनी पड़ी थी, बट आई हैव गॉट द पिन आउट्स एंड द वायरिंग डायग्राम्स. काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव हैं, वायरिंग के जो सारे एस्पेक्ट्स हैं उसको कवर कर रहा है, जिसमें एयर कंडीशनिंग, पावर और इसके अलावा जो बाकी चीज़ें. आई विल बी वायरिंग इट अप टू द फैक्ट्री स्पेक सो दैट एवरीथिंग रन्स प्रॉपरली. ये जो ग्रिप है इसकी वायर्स काफ़ी छोटी कटी हुई थी, सो व्हाट आई हैव डन इज़ आई हैव एडेड वायर्स टू देम, आई हैव सोल्डर्ड द जॉइंट्स और उनके ऊपर हीट शरिंग चढ़ाया ताकि ये प्रॉपर पक्का काम हो जाए. एंड देन आई हैव लेबल्ड ईच एंड एवरी वायर ताकि वायरिंग के दौरान जो है आई नो व्हाट वायर गोज़ वेयर और फिर उसको इन अकॉर्डेंस कनेक्ट करूँ. दिस इज़ अनदर वन ऑफ द बॉडी साइड वायरिंग ग्रिप्स. इसके अंदर जो शिफ्टर का जो पोजीशन इंडिकेटर है उसकी कुछ वायर्स हैं. बेसिकली इट्स रिलेटेड टू द ट्रांसमिशन शिफ्टर जो गाड़ी के अंदर लगा होता है. बेंच पे जितनी वायरिंग हो सकती थी आई हैव डन दैट. नाउ दिस लॉट नीड्स टू गो इनसाइड द इंजन बे. इसकी जो कंटिन्यूटी है वो मैंने सारी चेक कर ली है, सारी वायर्स जो हैं वो प्रॉपर कंटिन्यूटी के साथ हैं. आई स्टार्ट फ्रॉम दिस कॉर्नर, इधर से आहिस्ता आहिस्ता ग्रिप्स लगाते हुए आई विल मूव ऑन टू द बैक ऑफ द इंजन, जहाँ पे बाकी मज़ीद इसकी ग्रिप्स लग रही होंगी. दिस एयर इज़ द ओरिजिनल लूम ऑफ द ऑल्टो. इस लूम को मैं खोल के आई विल ट्रेस सम वायर्स जो कि बॉडी साइड वायरिंग जो ECU है उसके साथ कनेक्ट हो रही होंगी. All of the engine wiring is in, सारी grips लग चुकी हैं. Next I'll start connecting these wires, जितनी body side wiring है उसको करके, like this is the power source for the coils, इनको connect कर दूँगा with the relays, so that they have power when the ignition is turned on. जॉइंट्स जितने भी हैं उन सबको मैंने क्रिम्प कर लिया, और जो इंजन बे के अंदर जो खास तौर पे जॉइंट्स हैं उनमें सिलिकॉन भर के आई हैव पुट हीट श्रिंक्स ऑन देम सो दैट दे आर प्रॉपरली वाटरप्रूफ एंड लास्ट अ लॉन्ग टाइम. आई हैव ओपन द ओरिजिनल लूम ऑफ द कार. दिस इज व्हाट इट लुक्स लाइक. वायर्स जो हैं काफ़ी अच्छी हालत में, बिल्कुल कहीं से डैमेज नहीं है, ना किसी ने इनको छेड़ा हुआ है वायर्स को. दे आर प्रिटी सॉफ्ट एज वेल फॉर द एज. इसमें से कुछ बॉडी साइड रिलेटेड जो वायर्स हैं वो मिल जाएंगी, जैसे कि रेडिएटर फैन की होगी, टेम्परेचर सेंटर की होगी, इस तरह की चीज़ें जो हैं वो इस वायर्स इसमें पहले से मौजूद होंगी इस लूम के अंदर. दिस इज़ द वायर दैट आई विल बी यूजिंग फॉर द 12 वोल्ट्स मेन पावर लाइन जो कि जनरेटर से बैटरी में जा रही होगी. इट्स अ प्रिटी थिक वायर क्योंकि बैटरी मेरी जो है वो रीलोकेट हो रही होगी टू द ट्रंक ऑफ द कार. तो जनरेटर से इन एडिशन टू द ऑलरेडी प्रेजेंट वायर आई बी एडिंग दिस
दैट रन्स ऑल द वे टू द बैटरी इन द रियर, ताकि वोल्टेज ड्रॉप जो है वो बिल्कुल भी ना आए और वोल्टेज जो है वो बिल्कुल स्टेबल रहे। ओरिजिनल लूम जो है उसको मैंने सॉर्ट कर लिया, इसमें से जो मुझे वायर्स चाहिए थी आई हैव टैग्ड देम, और उन जो एक्सेस वायर्स थी आई हैव कट देम ऑफ, सिर्फ जो मुझे वायर्स चाहिए आई विल बी कीपिंग दोज ओनली। इंजन वायरिंग का जो रूट है वो वही बन रहा है जो कि ओरिजिनल बॉडी वायरिंग का था, आई विल टेक ऑफ द ओरिजिनल ग्रोमेट एंड यूज़ दिस वन, और उसकी जगह ये वायरिंग जा रही होगी। ये वायर यहाँ से इंसर्ट होके इट विल कम ऑल द वे इनसाइड एंड दिस इज़ हाउ इट कम्स आउट। काफ़ी लंबी वायर है, आई वॉन्ट बी कटिंग दीज वायर्स ऑफ, आई विल जस्ट स्टोर इट अवे इन द डैशबोर्ड। यहाँ पे ये जो अपना लूम है वो यहाँ से आ रहा है, यहाँ से वायर्स टैप करके आई विल कनेक्ट द वंस दैट आई नीड टू द इंजन वायरिंग। इट्स एक्चुअली वेरी ईजी टू एक्सेस दीज वायर्स फ्रॉम हेयर। नाउ लेट्स रीविजिट द कूलेंट पाइप दैट आई नीड। इस पर मैंने ब्रैकेट बना लिया जो कि इंजन पे माउंट होने के लिए इसमें हेल्प करेगा। आई हैव मेड टू ब्रैकेट्स जो कि एक ये वाला ब्रैकेट है और एक लेफ्ट साइड पे ब्रैकेट है। दिस विल इंश्योर दैट द पाइप डज नॉट मूव विद व्हाइल द इंजन मूव्स। जो पाइप के कॉर्नर्स हैं उन पे मैंने वेल्ड के बीड्स डाले, इसका मकसद ये इट विल सर्व एज अ कॉलर, क्योंकि पाइप एंड में फ्लैट थी, इट डिडंट हैव अ कॉलर, सो आई हैव एडेड दीज ऑन बोथ साइड्स, ताकि पाइप जब इसके ऊपर चढ़ेगी जो रबर पाइप है उसके ऊपर वाली साइड जो है उसके ऊपर क्लैंप आ रहा होगा, एंड दिस विल हेल्प इंश्योर दैट द पाइप डज नॉट कम ऑफ। दिस इज़ हाउ द पाइप सेट्स ऑन द इंजन। अब ये मूव नहीं करी, इट विल मूव विद द इंजन, अलहदा से मूव नहीं करेगी। जो टॉप एंड है इसका यहाँ पे एक रबर का जो है वो पीस लग रहा होगा, जो रबर होज है वो कनेक्ट करी होगी इन दोनों को आपस में, और जो बॉटम एंड है यहाँ पे एक रबर का एल्बो लग के रेडिएटर के साथ कनेक्ट कर देगा। रेडिएटर के माउंट्स भी बन गए, देर आर टू माउंट्स ऑन द बॉटम ऑन विच द रेडिएटर इज सिटिंग, देर आर टू ऑन द टॉप, एक ये है और एक इस साइड पे। इसमें रबर की पैकिंग होगी जो कि रेडिएटर को मूव करने से रोकेगी, बट इट विल स्टिल अलाउ इनफ मूवमेंट फॉर इट टू मूव विद द इंजन। एंड आई हैव आल्सो थॉट अहेड एंड मेड ब्रैकेट्स फॉर द कंडेंसर टू बी इंस्टॉल्ड ऑन। ये जो होल्स हैं यहाँ पे कंडेंसर के बोल्ट्स लगेंगे। दिस इज़ एन एलुमिनियम कपलर, इसका मकसद ये है कि ये दो जो कूलेंट होजेज होती हैं जिनके अंदर से कूलेंट गुजर रहा होता है, ये उनको आपस में ज्वाइन करती है, और इसको आपस में इसके ऊपर जो है आप टेम्परेचर सेंटर्स लगा सकते हैं, तो जो कूलेंट इसके अंदर से गुजरेगा यू कैन मेजर द टेम्परेचर ऑफ दैट कूलेंट। इसको लगाने का मकसद ये है क्योंकि जो होंडा का जो ECU है इट ओनली हैज़ द ऑप्शन ऑफ सेंडिंग आउट द सिग्नल टू टर्न ऑन टेम्परेचर लाइट, जो कि या तो ग्रीन लाइट है फॉर अ कोल्ड इंजन या फिर रेड लाइट है फॉर अ हॉट इंजन। हमारे केस में वी हैव अ टेम्परेचर गेज, आई वॉन्ट दैट टू रन। इसके अंदर सुजुकी का अपना टेम्परेचर सेंटर लग जाएगा और वो जो है अपना क्लस्टर जो है उसके अंदर जो गेज लगी है उसको चलाएगा। दिस इज़ वेयर इट्स गोइंग टू सेट। और जो ये जो रेडिएटर का आउटलेट है इसमें से पाइप आके इसके अंदर लगेगी, और इसमें से एक छोटी पाइप का जो पीस है वो लग जाएगा इंजन में, सो दैट आई कैन गेट द करेक्ट टेम्परेचर रीडिंग ऑन बोथ गेजेस। दिस इज़ वेयर द रेडिएटर कैप सेट्स। ये जो कॉलर है ये ओरिजिनली रेडिएटर के साथ आया था। दिस इज़ वेयर द ओरिजिनल रेडिएटर सेट सेट उसके काफ़ी जो है करीब आ रहा है। यहाँ से अब एक पाइप जाएगी जो कि जाके नीचे उस कपलर के साथ कनेक्ट होगी जो कि पहले कनेक्ट कर दिया हुआ मैंने विद अ स्मॉलर पीस ऑफ पाइप टू द इंजन। अब यहाँ पे जो मज़ीद है इससे आगे एक और पाइप लगेगी, ये दिस इज़ द पाइप दैट आई हैव गॉटन फॉर इट, जो कि इसके एंगल्स मैच कर रहे हैं इसके एंगल्स के साथ। इट्स फ्रॉम सम होंडा, आई एम नॉट श्योर विच होंडा इट इज़, लेकिन लग रहा है कि दिस इज़ गोइंग टू वर्क फॉर द एप्लीकेशन दैट आई हैव। इसमें दो डायमेंशंस के ऊपर बैंड्स हैं जो कि एक बैंड जो है वो दैट इज़ नेक्स्ट टू द कॉलर, उस कॉलर से ऊपर की तरफ और फिर इस एंगल पे। जिन जगहों पे OEM क्लैंप्स नहीं यूज़ हो सक रहे होंगे उनकी जगह आई विल बी यूजिंग दीज बैंड क्लैंप्स। दीज बैंड क्लैंप्स आर अ लॉट बेटर देन द रेगुलर जुबली क्लैंप्स, जो कि ये स्लिप भी कर जाते हैं वाइल टाइटनिंग दैम। ये जबकि इनके अंदर बोल्ट्स लगे होते हैं दे आर मच स्टर्डियर और अच्छा टाइट करते हैं कंपेयर टू दीज। सो द पाइप इज़ डन, दो जगहों से मुझे काटना पड़ा इसको टू मेक इट फिट, नीचे से भी और ऊपर से भी। थोड़ा सा मज़ीद ट्रिम करना पड़ेगा मुझे टू इम्प्रूव द एंगल ऑफ द पाइप बिकॉज इट्स नॉट गोइंग स्ट्रेट, लेकिन ओवरऑल इट वर्क्स वेल। दैट इज़ इट फॉर दिस एपिसोड।
इस एपिसोड में हमने इंजन इंस्टॉल कर लिया, हमने वायरिंग का काम शुरू कर लिया है, उसके अलावा प्लम्बिंग काफ़ी हद तक हो चुकी हुई है. वी आर गेटिंग वेरी क्लोज टू स्टार्टिंग द इंजन फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम. इट माइट इवन हैपन इन द नेक्स्ट एपिसोड और मे बी नॉट, आई गेस वील फाइंड आउट, वॉन्ट वी. प्लीज़ डू सब्सक्राइब टू फनकारी, हिट द बेल आइकन सो दैट यू कैन गेट अपडेट्स ऑन दिस प्रोजेक्ट एंड एनी अदर प्रोजेक्ट दैट आई एम वर्किंग ऑन. अंटिल द नेक्स्ट एपिसोड, चाओ.